हेलो गाइस, ये देख सकते हैं हमारे पास आई है RC390 है। इसके इंजन में साउंड है टिक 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 टिक। तो इसमें आवाज़ सुनाता हूँ आपको मैं, आवाज़ कैसी थी इसमें, टिक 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 टिक। तो अब इसकी आवाज़ सुनिए और कैसी आवाज़ है देखिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसका इंजन उतार लिया है। अब हमको दिखाएंगे इसमें अंदर क्या क्या कमी निकली है। तो देखिए आप, इसका रॉकर भी कट चुका है बिल्कुल, ये वाला रॉकर ख़त्म हो चुका है। और साथ में इसकी कैम भी कट गया। ये हुआ सिम की वजह से, ये सिम जो है ये आपका ओवर साइज लगा हुआ है। तो हम इसके रॉकर भी मंगवाते हैं जेन्युइन, और सिम भी इसकी सेटिंग करते हैं। उसके बाद मिलते हैं आपसे। क्योंकि ये बिल्कुल ही खत्म हो चुका है, ये कैम डालना पड़ेगा हमें, और उसकी चारों सिम भी मंगाएंगे हम इसके नए। इसके अंदर गैप जो है वो काफ़ी आ गया है, जो होना चाहिए आपके वाल में गैप टाइपिड में आपके, इसमें गैप काफ़ी है। इसमें गैप नहीं है बिल्कुल भी, ये टाइपिड टाइट था, इस चक्कर में ये कैम कटा है पूरा। हेलो दोस्तों, आज ये ड्यूक 390 का हम इंजन करने जा रहे हैं, फुल हाफ इंजन। जिसका हेड में दिक्कत है, इसका मैंने आपको बताया भी था अगली वीडियो में, इसके हेड में दिक्कत है। तो आज हम इसको हेड होके आ चुका है हमारा। ये कैम हम कट गया था, कैम भी नया मंगवा लिया हम। तो उसका ये जैसे कैम कट गया था इसका, और प्लस आपका रॉकर भी ख़राब हो गया था इसका। दिखा देता हूँ आपको मैं, देख सकते हैं। इसके अंदर हमने कैम भी डलवा दिया है नया, और रॉकर भी डल गया नया। इसकी सिमों की सेटिंग कर दी है हमने, अब फिट करने जा रहे हैं। आपको दिखाते हैं इसके सिमों की सेटिंग कैसे करनी है और कैसे होगी। बने रहे हमारे साथ। तो ये हमारा कैम नया वाला है, जो नया डला है, नया कैम मंगवाया था हमने। और ये रॉकर भी ख़राब हो गया था, आप देख सकते हो। ये रॉकर भी मैंने चेंज करवाया इसका, सिमों की सेटिंग हुई है इसकी। तो हम इसको पैक करते हैं बगैर देरी के। आप लोगों को वीडियो में कहीं भी कुछ भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। तो हमने इसकी हेड की सफाई कर दी है ढंग से। अब हम इसका हेड पैक करते हैं फटाफट, पैकिंग वगैरह बैठा दिया मैंने। तो हम बोल्ट डाल देते हैं इसके, जो आपका 8 नंबर एलिंग वाले बोल्ट है, ये टाइट करेंगे और पकड़ छोटा हेड बोल्ट बड़ा भारी इधर है। तो ये जो कैम है आपका डिकम्प्रेसर वाली है, ये आपका एग्जॉस्ट के साइड रहेगा। तो हम इसका टाइमिंग मिला लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं इसकी टाइमिंग। तो आपको मैं दिखा दूँ, इसकी टाइमिंग मिलके तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं टाइमिंग इसका, यहाँ देख लो आप, 1 पॉइंट यहाँ रहेगा और ये दोनों गाड़ी के आमने सामने रहेगा। ठीक है, इधर आ गया। आपकी जो ये कैम है, ये कैम रहेगा एक का मुँह इस तरफ और इसका मुँह रहेगा आपका इस साइड। तो इसका ध्यान रखिए आप टाइमिंग का। तो ये प्रॉपर हमारा टाइमिंग सेट हो चुका है। अब इसको पैक करते हैं। और तो इसके कैम कवर पे आप ऑयलिंग ज़रूर कर लें, हल्का सा ऑयल लगा लें। इससे क्या आपके कैम में जल्दी कटेगा नहीं, सीज नहीं मारेगा। तो ऑयल लगाना ज़रूरी होता है, ऑयल ज़रूर लगा लें आप। तो इसके जब नट बोल्ट टाइट करें तो इसका ध्यान रखें आप, ये बोल्ट आमने सामने का ही टाइट करना आपको। और कैम चेक कर ले, कैम आपके ढंग से बैठी है या नहीं बैठी है। ठीक है ना, तो आपका ये कैप टूटने का भी डर हो सकता है इसमें। फाइनली इसका हमने हेड तैयार कर दिया है। और अब हम कुछ सिम का ये चेक कर लेते हैं, गैज इसमें सही है।
इसमें भी सही है। सही है, बिल्कुल ओके है। अब इसको हम पैक करते हैं, आपको स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाते हैं डायरेक्ट। जो पहले साउंड जो थी इसकी जेन्युइन साउंड, वो भी सुनाऊंगा कि पहले कैसी आवाज़ थी इसके अंदर और अब कैसी आवाज़ है। आप देख सकते हो ये हो चुकी है तैयार। आपको वीडियो में थोड़ा बहुत भी कुछ अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना, और हमारे खान ऑटो को देखने के लिए धन्यवाद। अब आपको हम इसका साउंड सुनाते हैं, साउंड कैसा है। स्टार्ट करें छोटे। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना।